A very warm good morning to all of my dear students. I am Jitendra Irwani, JS sir, a BTech graduate from IIT Kharagpur in 2001. My All India rank was 2243, and from 2001 I am in the field of teaching. I have taught in all the reputed institutes of India like Career Point, Bansal Classes, Narayana IIT Academy, Rao IIT Academy, Resonance, as well as Gupta Tutorial in Indore. Presently I am working with ETUS India, so I welcome to all of you to watch my free demo lecture for the complete course in 11th chemistry. Okay, so in the chemistry contents of 11th, first of all I want to show you the what are the topics we are going to cover. The first topic given in our list is some basic concepts of chemistry, in which what we have to cover, we have to cover the basic part of mole concept, you know, like importance of chemistry, nature of matter, properties of matter and their measurement, uncertainty in measurement, like the significant figure we have to discuss over here, laws of chemical combination, how elements or compounds react with each other, Dalton's atomic theory, the first theory given by Dalton, atomic and molecular masses, mole concept and molar masses, percent composition of the given compound, stoichiometry and stoichiometric calculations, which we will frequently encounter in complete chemistry as in 11th as well as in 12th. Okay, so this is our first chapter. Now the second chapter is structure of atom. How atom is determined, the how structure of atom is determined. In this chapter we have to discuss about that things, like the contents of chapter are subatomic particles. Okay, according to Dalton theory, atom is the smallest particle which cannot be further subdivided. But now we know that atom can be further subdivided into electron, proton and neutron. So first part in this chapter we have to discover about the subatomic particles, how they are discovered. Then atomic models, how they are arranged in the given atom. Then development leading to the Bohr's model of atom, how Bohr's model of atom come into the picture, what are the development before that. Then the most important part of atomic structure, in which JE normally asks question in physics as well as in chemistry, is the Bohr's model for hydrogen atom. It is most important. Next thing is towards quantum mechanical model of the atom, that is Schrodinger wave equation, development of quantum numbers as well as of orbital. Quantum mechanical model of atom. Okay, so that is our second chapter. In third chapter we will go for the classification of elements and periodicity in properties, how periodic table is manufactured, is developed, how elements are arranged, what are the properties of different element, how the classification takes place. The contents of this chapter are, why do we need to classify the elements. Okay, mujhe elements ko classify karne ki zarurat kyon padi. First thing, genesis of periodic classification, how different scientists think about the classification of elements present at that time. Third was, next point is modern periodic law and the present form of the periodic table, nomenclature of elements with atomic number greater than 100, electronic configuration of elements and the periodic table, electronic configuration and types of element like s, p, d and f block. Apart from that, periodic trends in properties of elements like ionization energy, what is the general trend, electron affinity, electronegativity, nature of oxides, nature of oxyacids, this is the general trends. So in this chapter we will have the complete idea about all the elements present in the periodic table, you know, how many of them are metal, how many of them are non-metal, how many of them are gases, how many of them are in liquid state. So all such kind of things we will study in this particular chapter. So our next chapter is chemical bonding and molecular structure. It is very most important chapter, because it is the basic of how compound is formed. You will require this particular chapter, the concepts of this chapter, in further chapters also. So the main contents of this chapter are like Cosell-Lewis approach to chemical bonding, ionic or electrovalent bond, different types of bonds are there, electrovalent bond, covalent bond, coordinate bond, hydrogen bond. So all types of bonds we will discuss over. The first type is ionic or electrovalent bond. The next one is bond parameters, like bond length, bond energy, bond strength.
ओके द नेक्स्ट थ्योरी वी विल डिस्कस इज वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन पेयर रिपल्शन दैट इज VSEPR थ्योरी विस्पर थ्योरी नेक्स्ट इज VBT दैट इज वैलेंस बॉन्ड थ्योरी नेक्स्ट इज हाइब्रिडाइजेशन नेक्स्ट वन इज मोलिकुलर ऑर्बिटल थ्योरी दैट इज MOT इन द दिस ईयर 2013 JEE मेन्स थ्री क्वेश्चन आर आस्क ऑन मोलिकुलर ऑर्बिटल थ्योरी है ना बॉन्डिंग इन सम होमोन्यूक्लियर डाइएटॉमिक मॉलिक्यूल्स अपार्ट फ्रॉम दैम वी विल डिस्कस हाइड्रोजन बॉन्डिंग सो दिस इज अवर फोर्थ चैप्टर ऑफ 11th क्लास विच इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड फ्रीक्वेंटली एनकाउंटर्ड इन द कमिंग चैप्टर्स ऑल्सो नाउ इफ यू आर कमिंग फॉर द नेक्स्ट चैप्टर दैट इज स्टेट्स ऑफ मैटर वी ऑलरेडी नो बेसिक द मेजर स्टेट्स ऑफ मैटर आर सॉलिड लिक्विड एंड गैस इन द प्रेजेंट चैप्टर वी विल मेजरली डिस्कस अबाउट द गैशियस स्टेट ऑल द थ्री स्टेट्स आर इंक्लूडेड इन अवर JEE सिलेबस गैशियस स्टेट इन 11th सॉलिड स्टेट इन केमिस्ट्री 12th एंड लिक्विड स्टेट मेजरली इन्वॉल्व इन फिजिक्स ओके सो वी विल हैव सम रफ आइडिया अबाउट द लिक्विड स्टेट ऑल्सो बट द मेजर पोर्शन इज इन्वॉल्व इन द फिजिक्स सो कंटेंट्स ऑफ दिस चैप्टर आर इंटर मॉलिकुलर फोर्सेस ओके अपार्ट फ्रॉम दैम थर्मल एनर्जी नेक्स्ट वन इज इंटर मॉलिकुलर फोर्सेस वर्सेज थर्मल इंटरेक्शन बिकॉज एनी गिवन सब्सटेंस कैन एग्जिस्ट इन द फॉर्म ऑफ सॉलिड लिक्विड और इन गैशियस स्टेट इट डिपेंड्स अपॉन द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस टाइप ऑफ फोर्सेस इफ थर्मल एनर्जी दैट इज काइनेटिक एनर्जी इज ग्रेटर देन इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेज देन सब्सटेंस विल एग्जिस्ट इन गैशियस स्टेट बिकॉज एस्केपिंग टेंडेंसी विल बी हाई बट इफ इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेज आर वेरी वेरी मच हायर देन थर्मल इंटरेक्शन देन सब्सटेंस विल एग्जिस्ट इन सॉलिड स्टेट ओके Next, the gaseous state, which we will discuss in the particular chapter. Gas laws like Boyle's law, Charles' law, Galusek's law, Avogadro's hypothesis, ideal gas equation, all these things we will discuss over here. Next is our ideal gas equation, that is PV equals to NRT, which is most important and frequently used in each and every chapter of physical chemistry. And next is kinetic molecular theory of gases, shortly it is known as KTG. Next, the most important part that is behavior of real gas, deviation from ideal gas behavior. On the real gases, normally one question is asked in each and every year in JEE. Apart from that, liquefaction of gases, normally we know the gases are not used in the form of gas. They generally used in the form of liquids. Like in refrigerators, you have seen freon gas is used in the liquid form. In fire extinguisher CO2 gas is used in liquid form okay so generally gases are used in liquid form because in the conversion of liquid process volume occupied by gases will be very small so how liquefaction will takes place we will learn in this particular topic then some rough idea about the liquid status okay so this is our fifth chapter of the NCERT book and the 11th syllabus next chapter is thermodynamics okay the contents of this chapter is thermodynamic state applications measurement of delta U and delta H delta U is internal energy delta H is enthalpy and calorimetry branch of science in which heat measurement is involved enthalpy change delta H R of the reaction delta stands for change H is the symbol of enthalpy and R stands for reaction next is enthalpies of different types of reaction like formation combustion precipitation neutralization solution all kinds of different type of reaction which we will normally use in laboratory in the chemistry we have to calculate enthalpy change for all types of reaction then spontaneity how a given particular reaction is spontaneous why a given particular reaction is non spontaneous hai na like some rough idea I give if I am placing a piece of ice on my hand it will automatically melt that is a spontaneous process but on putting some water in my hand that will not automatically freeze so it is non spontaneous process so in this topic we have to decide which processes will be spontaneous and which processes will be non spontaneous so that is the part of this chapter and next we will discuss about the Gibbs free energy and equilibrium so these are the contents of this chapter thermodynamics again a very important chapter of physical chemistry as well as in physics also okay next chapter we will deal with equilibrium there are two types of equilibrium molecular reactions equilibrium and aqueous phase equilibrium molecular phase equilibrium are considered as chemical equilibrium and aqueous phase equilibrium are considered as ionic equilibrium so what we have to learn in this topic the first one is equilibrium in physical process you know like solid liquid equilibrium
liquid gas equilibrium or solid vapor equilibrium. Next thing we will discuss equilibrium in chemical processes, dynamic equilibrium. Next, laws of chemical equilibrium and equilibrium constant, KC and KP. Next is homogeneous equilibrium, equilibrium involving all the reactants and products are in same phase. Next is heterogeneous equilibrium, all in different phases, more than one phases are present. Application of equilibrium constant, what is the use of equilibrium constant? Next is relationship between equilibrium constant K, reaction coefficient Q and Gibbs free energy. Apart from that, factors affecting equilibrium, what are the various factors which will affect our equilibrium? That is Lee Chatelier's principle, again most important part. So that is the part of chemical equilibrium. Okay, now we are coming for ionic equilibrium in solution, in which ions will be present. And in this chapter we have to majorly go for pH calculation for different types of solution. What is pH? It is power of H, that is negative logarithmic of concentration of H plus ion. मुझे कभी कभी एसिडिटी टाइप फील होता है तो मैं तुरंत इनो ले लेता हूँ. एसिडिटी का मतलब कंसेंट्रेशन ऑफ एच प्लस काफी ज्यादा हो चुका है. आप जैसे इनो लेते हो तुरंत आपका वो एक्सेस एच प्लस इन द बॉडी विल बी न्यूट्रलाइज. हमारी बॉडी में जो ब्लड सॉल्यूशन प्रेजेंट है इट इज ऑल्सो ए बफर सॉल्यूशन ऑफ H2CO3 एंड HCO3 माइनस. तो किसी एक पर्टिकुलर आयन का कंसेंट्रेशन बढ़ते ही एसिडिटी या बेसिडिटी फील होती है. दैट टाइप ऑफ इक्विलिब्रियम वी हैव टू डिस्कस इन आयनिक इक्विलिब्रियम इन सॉल्यूशन. एंड द पार्ट ऑफ दिस इज एसिड बेसिस एंड सॉल्ट. एसिड क्या होते हैं, बेस क्या होते हैं एंड सॉल्ट क्या होते हैं. नेक्स्ट पार्ट इज आयोनाइजेशन ऑफ एसिड्स एंड बेस. लाइक एसिड विल ऑलवेज आयोनाइज इन टू एच प्लस एंड द काउंटर एनायन एंड बेस विल ऑलवेज आयोनाइज इन टू ओ एच माइनस एंड काउंटर कैटायन. बफर सॉल्यूशन द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट. आयनिक इक्विलिब्रियम इज वेरी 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 मच इंपॉर्टेंट चैप्टर फ्रॉम जेई पॉइंट ऑफ व्यू एंड द बफर आर नॉर्मली आस्क्ड इन ईच एंड एवरी ईयर इन द क्वेश्चन. एंड द लास्ट पार्ट इज solubility equilibria of sparingly soluble salts. है ना, like NaCl is said to be highly soluble salt and AgCl is sparingly soluble salt. है ना, whatever the salt which gives precipitate are known as sparingly soluble salt. In inorganic chemistry point of view we call them as insoluble salt, but in physical chemistry none of the salt is insoluble. We will call them sparingly soluble salt, that is the salt having very less solubility. So we will discuss all these things in this particular chapter. So that are the physical chemistry chapter of class 11th. If I am coming for inorganic, the one chapter more left is redox reactions, in which we have to learn about the classical ideal of redox reactions, oxidations and reduction reaction. Redox reaction in terms of electron transfer reaction, okay, oxidation number, redox reactions and electrode processes. Okay, so that is the last chapter of physical chemistry of 11. Now there are some chapters in inorganic chemistry and I will teach both inorganic and physical portion of class 11 to you. The first chapter of inorganic chemistry is hydrogen, and the contents of chapter are position of hydrogen in the periodic table, because still the position of hydrogen is not clear. It is placed in the first group as well as in the 17th group, alkali metal as well as with halogen. Second, dihydrogen, that is H2, preparation of dihydrogen. In inorganic chemistry, the most important compounds are normally used in the form of, we have to study two things for any compound. How that compound is prepared as well as what are the uses of that compound. So in this topic, we will learn about the preparation of dihydrogen. Our next topic is properties of dihydrogen. What are the various different properties of dihydrogen. Next will be hydrides. Hydrogen when combined with metal or non-metal, and that binary compounds are known as our hydride. And there are different types of hydrides, ionic hydrides, covalent hydrides, interstitial hydrides. So we will discuss all that things in this particular topic. Our next topic is water, because it is also a compound of hydrogen H2O and heavy water, that is also D2O, and hydrogen peroxide, which is again a very important compound. Okay, so this all things we have to discuss in the hydrogen. Heavy water I have already told you that is also the part of this chapter. Dihydrogen as a fuel, how we are using dihydrogen as a fuel, that is also a part of this chapter. Okay, the next chapter of inorganic chemistry is our S block elements.
है ना. एस ब्लॉक एलिमेंट्स मीन्स ग्रुप वन एंड ग्रुप टू ऑफ पीरियोडिक टेबल. इन ग्रुप वन व्हाट आर द एलिमेंट्स प्रेजेंट, हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम एंड फ्रेंशियम. द लर्निंग कोड इज हेलिना की रब से फरियाद. हे फॉर हाइड्रोजन, ली फॉर एल आई, ना मतलब सोडियम, की दैट इज पोटेशियम, रब मतलब आर बी, सीजियम मतलब से, एफ आर मतलब फरियाद. तो इस तरीके से आपको फर्स्ट ग्रुप पूरा याद हो सकता है. एंड फॉर द सेकेंड ग्रुप दैट इज एल्कलाइन अर्थ मेटल, बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, बेरियम एंड रेडियम. तो इसका लर्निंग कोड है हमारा बेटा मांगे, बेटा फॉर बी, मांगे मतलब एम जी, कार मतलब कैल्शियम, स्कूटर मतलब एस सी एस आर. ओके, बेटा मांगे कार स्कूटर, बाप मतलब बी ए, राजी मतलब आर ए. तो इस तरीके से आप इनको लर्न कर सकते हो, जो मैं आपको पीरियोडिक टेबल में हर ग्रुप को लर्न करने की टेक्निक भी बताऊंगा कि किस तरह से मुझे पीरियोडिक टेबल याद होनी चाहिए. बिकॉज बेसिकली एटॉमिक नंबर एंड एटॉमिक मास किसी भी फ्रंट पेज में पेपर में दिए होते हैं, बट अगर मुझे पीरियोडिक टेबल, आई हैव लर्न द पीरियोडिक टेबल कम्प्लीटली, दैट विल इंक्रीज माई आइडिया ऑफ एलिमेंट्स, कौन सा एलिमेंट कहाँ प्रेजेंट है, किस तरह से उनकी प्रॉपर्टीज हैं. तो दो साल जब मैं इतनी केमिस्ट्री पढ़ने वाला हूँ फॉर आई टी जेई, फॉर सी बी एस सी, फॉर स्कूल एग्जाम एंड फॉर अदर एग्जाम्स ऑल्सो, तो मुझे पूरी पीरियोडिक टेबल याद होनी चाहिए फर्स्ट एलिमेंट से लेकर लास्ट एलिमेंट तक. तो आई विल गिव माई स्पेशल ट्रिक्स टू यू टू रिमेंबर दैट पर्टिकुलर पीरियोडिक टेबल. सो इन एस ब्लॉक एलिमेंट्स वॉट वी हैव टू स्टडी, ग्रुप वन एलिमेंट्स विच आर नोन एज एल्कली मेटल्स. वाई दे आर known as alkali metals, because all the compounds of that particular elements are basic, that is alkali in nature. General characteristics of the compounds of alkali metals, ki unke different characteristics kya kya hoti hain, like ionization energy, electron affinity, solubility in liquid ammonia, hai na, cut karne par kaun sa behavior hoga, metallic nature kya hota hai, melting point kya hota hai, boiling point kya hota hai, to sab general characteristics we will discuss of alkali metals. Anomalous properties of lithium, ki why lithium is showing different behavior from other groups of the family. Lithium shows diagonal relationship with magnesium. So what is the reason behind that? That we will also discuss. Some important compounds of sodium. Normally in each group, first member of the group is most important. Like in alkali metals, first member is lithium. But in the third part, you have seen lithium shows exceptional behavior. That's why lithium is not considered. The most important compound is what? Element is what? Sodium. So we will discuss only some important compounds of sodium. Apart from that, biological importance of sodium and potassium. Then we will come for group 2 elements, that is alkaline earth elements. Again, same repetition, general characteristics of compounds of alkaline earth metal, anomalous behavior of beryllium, here it is for lithium, here it is for beryllium. Next, some important compounds of calcium. Here we will discuss for sodium. Here we will discuss for calcium. Biological importance of magnesium and calcium. So that all these things we have to cover in S block elements. Okay. Next, our next chapter of inorganic chemistry is P block elements. P block basically comprises from group 13 to group 18 of the periodic table. Group 13 is known as boron family, group 14 is known as carbon family, group 15 is known as nitrogen family, group 16 is oxygen, group 17 is halogen family and group 18 is inert gas. Okay, so in P block elements in the present 11th syllabus, we will discuss only group 13 and group 14. So group 13 elements is boron family, and boron is most important element jiske upar normally har saal जेई में क्वेश्चन पूछा जाता है ना. इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स एंड एनोमलस प्रॉपर्टीज ऑफ बोरॉन, है ना. सम इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स ऑफ बोरॉन लाइक कोलेमेनाइट, ऑर्थोबोरिक एसिड, मेटाबोरिक एसिड, बोरेक्स, ये सब इसके काफी इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स हैं, ठीक है ना, जिनके बारे में क्वेश्चन नॉर्मली आता है. यूजेस ऑफ बोरॉन एंड एल्यूमिनियम एंड देयर कंपाउंड्स. ओके, सो दिस इज द पार्ट ऑफ ग्रुप 13 एलिमेंट्स ऑफ पी ब्लॉक. देन वी विल कम फॉर ग्रुप 14 एलिमेंट्स, दैट इज कार्बन फैमिली, है ना. वॉट इज द लर्निंग कोड ऑफ ग्रुप 13 एलिमेंट्स? इन ग्रुप 13 एलिमेंट्स वॉट आर द एलिमेंट्स? बोरॉन, एल्यूमिनियम, गैलियम,
इंडियम एंड थेलियम, और इसका लर्निंग कोड होता है बैंगन आलू गाजर इन थेला, बी फॉर बैंगन, आलू मतलब एल, गाजर मतलब सी ए, आई एन मतलब इन, और थेला मतलब टी एल, ठीक है ना। कार्बन फैमिली में कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं मेरे पास, कार्बन सिलिकॉन जर्मेनियम टीन और लेड, ठीक है ना। तो कार्बन मतलब कहें, सिलिकॉन मतलब शिव, जी मतलब जी, SN मतलब सुनो, PB मतलब पार्वती। तो कार्बन फैमिली का लर्निंग कोड होता है हमारा कहें शिवजी सुनो पार्वती। ओके, अगेन इन दिस चैप्टर व्हाट वी हैव टू डिस्कस इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स एंड एनोमलस बिहेवियर ऑफ कार्बन। ओके, एलोट्रॉप्स ऑफ कार्बन, लाइक वी नो कार्बन एग्जिस्ट इन वेरियस एलोट्रॉपिक फॉर्म्स एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट आर कार्बन एंड डायमंड एंड प्रेजेंटली फुलरीन C60 इज ऑल्सो यूज। सम इम्पॉर्टेंट कंपाउंड्स ऑफ कार्बन एंड सिलिकॉन है ना, लाइक सिलिकेट्स सिलिकॉन्स, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड ईच एंड एवरी ईयर क्वेश्चन आर आस्क्ड ऑन दैट। ओके, सो दैट इज अवर 11th क्लास सिलेबस कि वॉट वी हैव टू डिस्कस इन अवर 11th केमिस्ट्री ऑफ फिजिकल एंड इनऑर्गेनिक पोर्शन। तो आई विल डिस्कस ऑल दिस टॉपिक्स इन डिटेल इन योर कंप्लीट कोर्स ऑफ 11th फिजिकल एंड इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। ओके, नाउ आई एम गिविंग यू सम आइडिया अबाउट द अप्रोच ऑफ माई टूवर्ड्स द प्रॉब्लम, हाउ डू वी सॉल्व द प्रॉब्लम्स, वॉट इज माई स्टाइल रिगार्डिंग द सेम। ओके, सो वी आर कमिंग नाउ सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन विच आर आस्क्ड इन JEE। नाउ आई एम डिस्कसिंग टू और थ्री क्वेश्चन फ्रॉम इच चैप्टर एंड गिविंग यू सम रफ आइडिया अबाउट द अप्रोच हाउ क्वेश्चन आर सॉल्व। Okay, and what you will learn by taking my courses online. So in chemistry, first I am discussing some questions of mole constant. Like the first question I am discussing is how many moles of electron weight 1 kg. This is IIT JEE 2002 question. है ना, JEE 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो मोल कॉन्सेप्ट में इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, हाउ मेनी मोल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन वे 1 kg, वॉट विल बी माई अप्रोच टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर प्रॉब्लम। है ना, वी नो दैट व्हाट इज द मास ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, है ना, वन इलेक्ट्रॉन मास इज 9.1 इंटू 10 पावर माइनस 31 kg, दिस इज द मास ऑफ वन इलेक्ट्रॉन। ओके, एंड ही इज आस्किंग फॉर हाउ मेनी मोल्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई शुड कैलकुलेट व्हाट मास ऑफ वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ वन मोल, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ मोल। मोल इज बेसिकली अ केमिकल काउंटिंग SI यूनिट विच इज डिफाइंड एज अमाउंट ऑफ सब्सटेंस विच कंटेंट एज मेनी एज पार्टिकल्स एज देयर आर एटम्स इन 12 ग्राम ऑफ C12। ओके, लाइक दर्जन, जैसे दर्जन आपका एक रियल लाइफ का वर्ड है। इफ यू आर गोइंग समवेयर, सपोज आप केले भी खरीदने जाते हो, अगर आप उसे बोल रहे हो 5 दर्जन केले दे दो, ही विल ऑटोमेटिकली गिव यू 60 केलास, क्योंकि दर्जन का मतलब रियल लाइफ में सबको पता है 12 होता है, तो 5 × 12 = 60। बट अगर आप केले वाले से जाके बोलोगे मुझे 5 मोल केले दे दो, तो हो सकता है आपको झापड़ मार के भगा देगा बेटा, है ना, क्योंकि मोल उसके लिए फैमिलियर वर्ड नहीं है। मोल केल आइडिया होगा कि इनको जो केमिस्ट्री टीच करते हैं, और मोल बेसिकली वो चीज होती है किसी भी सब्सटेंस का, वो अमाउंट होता है जिसमें उतने पार्टिकल्स हों जितने 12 ग्राम ऑफ C12 में होते हैं। और इसको जब कैलकुलेट करा गया तो इसकी वैल्यू आती है हमारा 6.023 × 10³। दैट्स वाई ये नंबर आपका 6.033 वाला फिगर यहाँ पर आ रहा है, और इसे डिस्कवर एवोगैड्रो ने करा था, इसलिए इसे एवोगैड्रो नंबर भी बोला जाता है। तो अगर मुझे मास ऑफ वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालना है, एक इलेक्ट्रॉन का मास इतना है, मुझे पता है कि वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब कितने इलेक्ट्रॉन, 6.023 × 10³ इलेक्ट्रॉन्स। ओके, और इंटू इसको मैं मल्टीप्लाई कर दूं किससे, 9.1 × 10⁻³⁻³ kg। तो दिस इज द मास ऑफ व्हाट, दिस इज द मास ऑफ वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन। ओके, इतने केजी मतलब एक मोल, मुझे भूला गया है कि वन केजी मतलब कितने मोल। तो अगर इतने केजी का मास वन मोल है, तो वन केजी का मास कितना होगा, यूनिटरी मेथड से 1 × 1 ये मल्टीप्लाई होगा और ये चीज डिवाइड होगी। और अगर मैं ये चीज डिवाइड हो रही है, तो मेरी अप्रोच ये होती है, चूंकि ये JEE का क्वेश्चन है, वी डू नॉट हैव मच टाइम टू वेस्ट ओवर देयर इन द एग्जाम। मेरी अप्रोच ये है कि दिस टू नंबर्स, है ना, वी डोंट हैव टू
calculate completely this problem. That is my JH technique, Jara Hatke technique, which will I will give you in each and every chapter. ये दोनों number मेरे denominator में जानी चाहिए and there is only one option जिसमें ये दोनों number denominator में जा रही हैं. तो अगर मुझे immediately problem को solve करना है तो मुझे आगे calculate करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि JE का question है, मेरे पास आगे भी काफी question होंगे करने को. तो मैं केवल इतना सा देख के power और में तो मुझे जाना ही नहीं है, ठीक है ना. फर्स्ट ऑप्शन तो सीधे सीधे आपका वैसे भी वन मोल के अंदर पार्टिकल्स थे, वो वहां पर खत्म हो गया. सेकंड में एवोगाड्रो केवल इलेक्ट्रॉन का मास है अगर आप देख सकें. थर्ड में आपका एक नंबर ऊपर एक नीचे हो चुकी है, जबकि होना दोनों नंबर्स नीचे चाहिए थी. तो इस तरीके से इन टेक्निक्स को मैं अपनी क्लासेस में काफी ज्यादा यूज करता हूँ. तो दिस इज द क्वेश्चन ऑफ मोल कॉन्सेप्ट, कि मोल का वो यूज किस तरह से कराता है और जेई वाला किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है. ओके, नाउ इफ आई एम कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, सो इट इज बेसिकली फ्रॉम रेडॉक्स रिएक्शन. अमंग द फॉलोइंग व्हाट इज द नंबर ऑफ एलिमेंट शोइंग ओनली वन नॉन जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट. सो इट इज ITJEE 2010, थ्री इयर्स बैक क्वेश्चन इज आस्क्ड. ऑक्सीजन, क्लोरीन, फ्लोरीन, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, टीन, थैलियम, सोडियम एंड टाइटेनियम. अमंग दिस एलिमेंट्स है ना, इंटीजर टाइप क्वेश्चन भी आजकल JEE में आते हैं, इफ यू हैव सीन द पैटर्न ऑफ JEE. सो दिस इज इंटीजर टाइप क्वेश्चन, कि हाउ मेनी ऑफ देम आर शोइंग ओनली वन नॉन जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट. सो आई शुड हैव द आइडिया अबाउट इच एंड एवरी एलिमेंट. लाइक फर्स्ट एलिमेंट इज ऑक्सीजन, तो आई नो ऑक्सीजन शोज माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट इन परऑक्साइड्स, माइनस वन बाय टू इन सुपर ऑक्साइड्स, माइनस वन बाय थ्री इन ओजोनाइट्स, जीरो इन O2 एंड विथ कंपाउंड्स with fluorine it shows positive oxidation state. So oxygen cannot be the element which show only one non-zero. One non-zero मतलब in elemental form like O2 zero, F2 zero. Apart from that only one oxidation state should be there. It may be positive, it may be negative. Non-zero should be there. Okay. So oxygen is rejected. For chlorine we know it can show oxidation state from minus 1 to plus 7. So that is also rejected. थर्ड एलिमेंट इज फ्लोरीन. फ्लोरीन कैन शो ओनली माइनस वन विच इज नॉन जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट इन ऑल ऑफ इट्स कंपाउंड. इन F2 इट इज जीरो, अदरवाइज इन रिमेनिंग ऑल द एलिमेंट्स इट कैन शो ओनली माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट. सो अवर फर्स्ट आंसर विल बी F. नाइट्रोजन कैन शो फ्रॉम माइनस 3 टू प्लस 5, है ना. वी नो द वेरियस कंपाउंड ऑफ नाइट्रोजन, NH3, N2H4, NH2OH, N2O, NO, N2O3, N2O4, N2O5. In the similar way again phosphorus, same elements of nitrogen family, so it can also show from minus 3 to plus 5. SN it can also show 0, plus 2, plus 4. Thallium it can also show plus 1 and plus 3. Sodium second element it is showing only 0 and plus 1. Titanium is D block element and D block elements are famous for more variable oxidation state. So only two elements are given in this series which show non-zero oxidation state. So in this way we can solve this particular question. Okay. So if I am coming to our next question, it is again a JEE question. Here is not mentioned over here. Take 1 liter of mixture of CO and CO2. Pass the mixture through a tube containing red hot charcoal. अब मुझे बता, red hot charcoal क्या होता है? आपका कार्बन होता है ना, और उसका पर्पस क्या होगा आपका? ठीक है ना, कार्बन के दो ही ऑक्साइड होते हैं CO एंड CO2. ठीक है ना, अगर मैं रेड हॉट चारकोल पास करवा देता हूं इस मिक्सचर से, तो रेड हॉट चारकोल क्या करेगा? CO2 से रिएक्ट करके, ठीक है ना, उसे वो क्या कर देगा, कार्बन CO में बदल देगा. तो द रिएक्शन टेक्स प्लेस विल बी C प्लस CO2 गिव्स 2 CO. ऑक्सीजन की अगर आप किसी कंपाउंड से रिएक्शन करवाते हो, तो ऑक्सीजन चूंकि एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, उसका काम होता है अगर लोअर ऑक्साइड होगा तो हायर ऑक्साइड में बदल देना, ऑक्सीडाइज कर देना एलिमेंट्स को. बट कार्बन अगर हम मेटलर्जी चैप्टर जो 12th में आता है पढ़ेंगे, तो कोक आर कार्बन आर चारकोल इज मोस्ट इंपॉर्टेंट रिड्यूसिंग एजेंट इन इंडिया, है ना. क्यों? बिकॉज एक तो इंडिया के रिस्पेक्ट से उनकी प्राइस काफी सस्ती है, दूसरा इंडिया में कोल माइंस काफी ज्यादा है, दैट मीन उनकी इजी अवेलेबिलिटी भी है. तो ऑक्सीजन एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, जबकि कार्बन एक रिड्यूसिंग एजेंट होता है. तो ऑक्सीजन अगर लोअर ऑक्साइड को हायर ऑक्साइड में बदल रहा है, कार्बन उल्टे क्या करेगा, हायर ऑक्साइड को लोअर ऑक्साइड में बदल देगा. तो CO2 को इसने बदल दिया किसमें, CO में. अब कह रहा है वॉल्यूम नाउ बिकम्स 1.6 लीटर.
The volumes are measured under the same condition. Find the composition of mixture by volume. तो अगर मैं assume कर लूँ कि CO है मेरे पास और CO2 है, मैं ये मान लूँ कि suppose करो इसका V लीटर है मेरे पास, तो automatically CO का कितना लीटर हो जाएगा? 1 minus V लीटर, क्योंकि initially मेरे पास 1 लीटर of mixture है, ठीक है? अब अगर इसका V लीटर था, रेड हॉट चारकोल के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं गिवन है, दैट मीन डेफिनेटली इट विल बी इन एक्सेस. तो ये जब इससे साथ रिएक्ट करके कन्वर्ट होगा तो 1 मोल ऑफ CO2 विल प्रोड्यूस 2 मोल ऑफ CO. अगर सेम कंडीशन पर वॉल्यूम मेजरमेंट हुआ है, CO2 भी गैस है, CO भी गैस है, फ्रॉम आइडियल गैस इक्वेशन दैट इज PV इक्वल्स टू NRT, वॉल्यूम विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ मोल्स. सो अगर इसका V है तो इसका डेफिनेटली कितना हो जाएगा? 2V. एंड टोटल नाउ CO 2V तो प्रोड्यूस हो गई, ऑलरेडी कितनी प्रेजेंट थी मेरे पास? 1 माइनस वी. सो नाउ वी हैव ओनली सीओ इन द ट्यूब, सो इट इज 2V प्लस 1 माइनस वी, दैट इज 1 प्लस वी. एंड अकॉर्डिंग टू द गिवन क्वेश्चन मुझे बोला गया है कि इट इज इक्वल्स टू 1.6 लीटर. तो यहां से मुझे V की वैल्यू पता पड़ गई, 0.6 लीटर. ओके, दैट मीन CO2 का मेरे पास 0.6 लीटर था और CO का मेरे पास कितने लीटर था? 0.4 लीटर. तो ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन आया था, फाइंड द कंपोजिशन ऑफ मिक्सचर बाय वॉल्यूम. तो यू कैन सी माय अप्रोच कि अगर मुझे थोड़ा सा रफ आइडिया हो कि क्या हो रहा है, रेड हॉट चारकोल ने क्या करा, तो उससे मैं अपने क्वेश्चन को इमीडिएटली सॉल्व कर सकता हूं. ओके, सो अगेन है ना, बेसिकली इट इज बेस्ड ऑन ऑडियोमेट्री कॉन्सेप्ट. सो नाउ इफ आई एम कमिंग टू अवर नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, इन दिस अगेन आई विल गिव यू दिस इज माई अप्रोच की हाउ वी हैव टू सॉल्व द प्रॉब्लम. 12 ग्राम ऑफ एल्काइन अर्थ मेटल गिव्स 14.8 ग्राम ऑफ इट्स नाइट्राइड. एटॉमिक वेट ऑफ मेटल इज, ओके, फोर ऑप्शंस आर गिवन. देखिए अब इसको अगर आप सॉल्व करने जाते हो तो काफी बड़ी अप्रोच होगी. पहले मैं अपनी आपको JH टेक्निक बता दूं, जरा हटके टेक्निक. अब जरा हटके टेक्निक क्या होगी कि उसने क्वेश्चन में खुद ही बोल दिया है कि इट इज AEM. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ AEM? एल्कलाइन अर्थ मेटल. मुझे पता है कि एल्कलाइन अर्थ मेटल क्या क्या होती है. एल्कलाइन अर्थ मेटल है बेटा, मांगे, कार, स्कूटर, बाप, राजी. तो अभी जस्ट नाउ मैंने आपसे बोला कि ये आपके पास एल्कलाइन अर्थ मेटल है, बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉनशियम, बेरियम एंड रेडियम. अब अगर मैं इनके एटॉमिक वेट पर जाता हूं, बेरियम का एटॉमिक वेट होता है 9, मैग्नीशियम का 24, कैल्शियम का 40. आगे के मान लीजिए मुझे नहीं भी याद है तो मुझे कोई जरूरत भी नहीं है. क्यों नहीं है जरूरत? आई कैन सी इन द क्वेश्चन द लास्ट हाईएस्ट ऑप्शन इज 40. ठीक है, अब अगर उसने बोल दिया है आपसे कि इट इज एल्कलाइन अर्थ मेटल, और एल्कलाइन अर्थ मेटल है तो डेफिनेटली जो ऑलरेडी मेटल एग्जिस्ट करती है उन्हीं में से कोई इसका क्या होना चाहिए था? एटॉमिक वेट होना चाहिए था. अब अगर मैं अपने ऑप्शन में देख लूं तो मेरे ऑप्शन में से मैच होने वाला ऑप्शन केवल क्या है आपका? सी वाला, 40. तो दिस इज माय JH टेक्निक कि मुझे क्वेश्चन को सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है. IQ लेवल JE वाला अगर आपसे 50 क्वेश्चन पूछ रहा है तो उसमें से लगभग 10% क्वेश्चन IQ लेवल पर होते हैं. जिनके पास ये टेक्निक है, जो मेरी शरण में आएंगे, उनको ये टेक्निक जरूर मिलेगी कि किस तरीके से मुझे मल्टीपल अप्रोच से प्रॉब्लम को सॉल्व करना है. ठीक है ना, तो आप बिना सॉल्व करे हुए, आपको अगर याद है, दैट्स व्हाई आई एम सेइंग कि मुझे पूरी पीरियोडिक टेबल याद होनी चाहिए, तो मैं सीधे टिक कर सकता हूँ. अब अगर आप इसकी यूजुअल अप्रोच पे जाते हो कि सर सॉल्व भी करना हो मुझे, तो नॉर्मली जो टीचर्स सॉल्व करवाते हैं क्लास में, एल्काइन अर्थ मेटल है, सपोज करो इट इज एम, इट इज रिएक्टिंग विथ N2, और ये अपना क्या बना रही है? नाइट्राइड. तो अब नाइट्राइड का फॉर्मूला क्या होगा मेरा? M3N2. एल्काइन अर्थ मेटल की वैलेंसी 2 होती है, नाइट्रोजन की वैलेंसी 3 होती है, सो रिएक्शन विल बी 3M प्लस N2 गिव्स M3N2. एल्काइन अर्थ मेटल के कितने ग्राम है आपके? 12 ग्राम. नाइट्राइड के कितने ग्राम दिए उसने? 14.8 ग्राम. ठीक है, इन द मोल कॉन्सेप्ट यू हैव टू ऑल्सो लर्न फॉर द लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन, और उसका फर्स्ट लॉ होता है लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास. तो अकॉर्डिंग टू दिस लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, इन एनी केमिकल और फिजिकल प्रोसेस मास इज नेदर प्रोड्यूस और डिस्ट्रॉयड, इट विल ऑलवेज बी कंजर्व्ड, इट कैन बी कन्वर्टेड फ्रॉम वन फॉर्म इन टू अनदर. So if we have 14.8 gram of nitride, out of which 12 gram of metal, that means nitrogen should have how many grams?
2.8 ग्राम बाय लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास. सो फ्रॉम हियर आई कैन कैलकुलेट द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ नाइट्रोजन विच इज 0.1. ओके, फ्रॉम द स्टाइचोमेट्री ऑफ द रिएक्शन दे आर रिएक्टिंग इन 1:3 मोल रेशियो. सो इफ आई एम हैविंग 0.1 मोल ऑफ नाइट्रोजन देन आई शुड हैव 0.3 मोल्स ऑफ एम. तो दिस इज नंबर ऑफ मोल्स. एंड वॉट इज द फॉर्मूला फॉर नंबर ऑफ मोल्स? गिवन मास अपॉन एटोमिक मास. तो इट शुड बी गिवन मास 12 बाय एटोमिक मास ए. सो फ्रॉम हियर यू कैन सी ए विल बी इक्वल्स टू 120 बाय 3 विच इज 40. ओके, बट इफ सच टाइप ऑफ क्वेश्चंस आर कमिंग इन द एग्जाम व्हाई डू आई यूज टू सॉल्व दैट पर्टिकुलर प्रॉब्लम? बिकॉज मुझे पहले से पता था कि एल्काइन अर्थ मेटल है तो फिक्स होना चाहिए. कभी वो मुझसे अमोनिया का मोलर मास पूछ ले किसी प्रॉब्लम में बाय एनी गिवन इन्फॉर्मेशन, तो मुझे उस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है. अमोनिया का मोलर मास हमेशा 17 ही रहने वाला है. अगर मुझे ओजोन के बारे में पूछेगा तो O3 मतलब 48 ही रहने वाला है. तो इस तरह के क्वेश्चन में ठीक है आपको पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है. ये एक टेक्निक है क्योंकि जो ऑलरेडी एलिमेंट डिस्कवर हो चुके हैं उनका एटॉमिक वेट आप चेंज नहीं कर सकते हो. नए एलिमेंट जो डिस्कवर हो रहे हैं डेफिनेटली उनके एटॉमिक वेट वगैरह चेंज हो सकते हैं. सो दिस इज द अप्रोच ऑफ दिस प्रॉब्लम विच इज अ वेरी गुड प्रॉब्लम. ओके, सो अगेन आई एम कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन. Like what is our next question? So I am giving you some rough idea of the questions of mole concept. Again, it is a very important question. What weight of P4O6 and P4O10 will be produced by combustion of 31 gram of P4 in 32 gram of oxygen, leaving no P4 and O2? ना तो phosphorus बचा आपके पास, ना आपके पास oxygen बचा. दोनों के दोनों completely खत्म हो चुके हैं. तो हमें ये बताना है कि P4O6 और P4O10 का क्या होगा. पहले मैं आपको यूजुअल टेक्निक बता देता हूँ जो नॉर्मल टीचर बताते हैं, फिर मैं अपनी जेएच टेक्निक बताऊंगा. P4 विल रिएक्ट विथ O2, ये P4O6 बनाएगा. इफ आई एम गोइंग टू बैलेंस द रिएक्शन तो P4 प्लस 3O2 हो गया P4O6. ओके, नाउ सेकेंड P4 प्लस 5O2, अगर ये दोनों कंबाइन करेंगे तो दे विल फॉर्म क्या? P4O10. तो इस तरीके से आपका जो हो चुका है ना, एक P4O6 बनना था और एक बनना था क्या मेरा P4O10 बनना था. दोनों कंपाउंड्स की ये बेसिक रिएक्शन है. अब 31 ग्राम तो मेरे पास P4 है, 32 ग्राम ऑक्सीजन है, दोनों नहीं बचे हैं. एक जो सबसे बेकार टेक्निक होती है, पहले मैं वो आपको थोड़ी सी समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, है ना. पहले तो आपको ये एज्यूम करना पड़ेगा कि लेट x ग्राम ऑफ फॉस्फोरस इज पार्टिसिपेटेड इन द फर्स्ट रिएक्शन. तो अगर x ग्राम फर्स्ट रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर गए हैं तो सेकेंड रिएक्शन के लिए कितना बचेगा? 31 माइनस x, क्योंकि टोटल मास कितना है आपके पास? 31 ग्राम. ठीक है, अब आप इससे क्या कर लो, x अपॉन एटॉमिक वेट ऑफ फॉस्फोरस इज 31, सो मोलर मास ऑफ P4 विल बी 124. इससे आपने इसके मोल्स निकाल लिए, 124 से डिवाइड करके आपने इसके भी मोल्स निकाल लिए. ठीक है, फॉर 1 मोल ऑफ फॉस्फोरस वी शुड हैव 3 मोल्स ऑफ किसके? ऑक्सीजन. तो दैट मीन ऑक्सीजन के फर्स्ट रिएक्शन में कितने मोल्स लगेंगे? 3 × x / 124. फॉर 1 मोल ऑफ फॉस्फोरस वी शुड हैव 5 मोल्स ऑफ ऑक्सीजन, मतलब सेकेंड में ऑक्सीजन के कितने मोल्स लगने चाहिए? 5 × 31 − x / 124. ओके, सो टोटल मोल्स ऑफ ऑक्सीजन, ये सबसे गंदी वाली अप्रोच में बता रहा हूं आपको जो नॉर्मली टीचर्स बताते हैं क्लास में. टोटल मोल्स ऑफ ऑक्सीजन कितने हो गए? 3 × 124 प्लस 31 × 5 = 155 − 5 × 124. ओके, सो इट इज 155 − 2 × 124. एंड बाय द गिवन इंफॉर्मेशन हमारे पास ऑक्सीजन कितने ग्राम था? 32 ग्राम. सो दिस शुड बी इक्वल्स टू 32 × 32, मतलब इक्वल्स टू 1. यहां से मुझे पहले किसकी वैल्यू पता पड़ जाएगी? एक्स की वैल्यू, कि आखिर कितने ग्राम और एक्स कितना हो जाएगा मेरा? 155 − 124 / 2. इस तरीके से मैंने x निकाल लिया तो मुझे पता पड़ा आखिर कितने ग्राम?
फर्स्ट रिएक्शन में पार्टिसिपेट करा है फॉस्फोरस, बचा हुआ सेकेंड रिएक्शन में, उससे अब मुझे अगर एक्स पता पड़ चुका है तो इसके मोल्स बन गए, चूंकि ये दोनों 1:1 के रेशो में है तो मुझे P4O6 के क्या पता पड़ेंगे मोल्स, फिर मल्टीप्लाई करूंगा मैं उसके मोलर मास से, तब जाके क्वेश्चन सॉल्व होगा, जो काफी एक लेंथी टेक्निक है। दिस इज द फर्स्ट अप्रोच, है ना। मैं आपको बस वर्सेटाइल अपनी अप्रोच बताना चाहता हूँ जो नॉर्मल क्लासेस में बताई जाती है, दैट इज दिस अप्रोच। अगर मैं सेकेंड अप्रोच में आता हूँ इसी प्रॉब्लम की, ठीक है ना, P4 प्लस O2 बोथ आर कंबाइनिंग एंड फॉर्मिंग P4O6 प्लस P4O10। ऐसा कोई भी क्वेश्चन हो, मेरा JH एडवाइस आपको ये है, जब भी दो रिएक्टेंट्स हो लाइक P4 एंड ऑक्सीजन, दो रिएक्टेंट हैं, दोनों कंप्लीटली रिएक्ट कर जा रहे हैं, दोनों में से कुछ भी नहीं बच रहा है, एज वेल एज मिनिमम दो प्रोडक्ट बन रहे हों, है ना। रूल आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जो मैं क्लासेस में जब पूरा कंप्लीट चैप्टर होगा तो आपको हिंट देते हुए चलूंगा। मिनिमम टू रिएक्टेंट्स आर देयर, बोथ आर रिएक्टिंग कंप्लीटली एंड मिनिमम टू प्रोडक्ट शुड बी देयर। इस तरह के क्वेश्चन को आप इस अप्रोच से जाओगे तो हमेशा लेंदी पड़ेगा। लाइक कार्बन एंड ऑक्सीजन, मुझे पता है वो दोनों रिएक्ट करेंगे तो CO भी बनेगा और CO2 भी। तो अगर मुझे बोला जा रहा है 3 ग्राम कार्बन रिएक्ट्स कम्प्लीटली विद 5 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन, तो बताइए CO का परसेंट कितना है प्रोडक्ट में और CO2 का कितना है। तो इस तरीके से करूंगा फिर लेंदी जाएगा, हमेशा ये टेक्निक ध्यान रखिए। इस तरह के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है किससे, POSC से, दैट इज प्रिंसिपल ऑफ एटोमिक कंजर्वेशन। चूंकि फॉस्फोरस भी कम्प्लीटली कंज्यूम हो चुका है, ऑक्सीजन भी, आप सीधे पहले POSC लगा दीजिए फॉस्फोरस के ऊपर। POSC लगाने का टेक्निक होता है एटम के ऊपर, चूंकि ये मॉलिक्यूल था जिसकी एटोमिसिटी कितनी है 4, तो 4 × नंबर ऑफ मोल्स ऑफ फॉस्फोरस, विच इज गिवन मास कितना है 31/124। तो ये फॉस्फोरस के मोल्स, जितने मोल्स फॉस्फोरस के होंगे उसके 4 times विल बी द एटम्स ऑफ किसके, फॉस्फोरस। That will be equal to, मान लीजिए मैं इसका W1 ग्राम मान लेता हूँ और इसका W2, तो मेरे लिए इक्वेशन क्या हो जाएगी, W1/molar mass of P4O6, तो ये 124, 4 फॉस्फोरस 6 नाइट्रोजन 96, तो 124 प्लस 96 हो जाएगा कितना हमारा 220। दिस इज नंबर ऑफ मोल्स ऑफ P4O6 into, इसमें भी चूंकि फॉस्फोरस के 4 हैं तो 4 हो गया, प्लस इसका W2 वेट है डिवाइडेड बाय इसका मोलर मास, है ना। इसे मुझे दोबारा कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि 4 ऑक्सीजन बढ़ गए हैं इसमें, 4 ऑक्सीजन मतलब 64 बढ़ जाएगा, तो 220 में 64 मैंने ऐड कर दिया। ये भी एक टेक्निक है आपकी इनटू 4, ये एक इक्वेशन बन गई आपकी W1 एंड इन W2। सेकेंड अगर आप ऑक्सीजन के ऊपर लगाते हो, कितने एटम्स ऑक्सीजन के, 2, तो 2 × आपका गिवन मास 32 अपॉन 32, सो दिस इज नंबर ऑफ मोल्स ऑफ ऑक्सीजन, जितने मोल्स ऑक्सीजन के उसके डबल। नाउ इट विल बी इक्वल्स टू W1/220, ये तो सेम ही रहेगा P4O6 के मोल्स, इनटू आप क्या करोगे 6 प्लस W2/284, इनटू आप करोगे कितना 10, ठीक है। तो यू कैन सी स्टिल फर्स्ट प्रॉब्लम में अभी आपको W1 W2 नहीं मिला है फर्स्ट अप्रोच में, अभी आपको उसके लिए सॉल्व करना है, जो काफी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस रहेगा आपका। सेकंड में रिलेटिवली कैलकुलेशन आपकी और भी बच चुकी है, तो ये मेरी अप्रोच हो गई एक प्रॉब्लम को समझाने की। बट मैं इससे अगर आपको बम्पर अप्रोच बताऊं कि अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है, चाहे फर्स्ट अप्रोच से जाइए, इट विल अप्रोक्सीमेटली टेक 10 to 12 minutes। सेकेंड अप्रोच से भी जाओगे तो भी ये 5 से 6 मिनट तो कैलकुलेशन में लेगा। अब अगर आपको बम्पर अप्रोच चाहिए तो बम्पर अप्रोच ये है कि फॉस्फोरस के तो 31 ग्राम, ऑक्सीजन के 32 ग्राम, तो 31 + 32 कितने ग्राम हो गया, 63 ग्राम, ठीक है। चूंकि ये दोनों कंप्लीटली खत्म हो चुके हैं, मेरे पास रिएक्शन मिक्सचर में केवल P4O6 और P4O10 है। लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास बोलता है कभी भी मास चेंज हो ही नहीं सकता है, तो अगर आपके पास स्टार्टिंग में 63 ग्राम था तो फाइनली भी आपके पास 63 ग्राम होना चाहिए। आपके पास चारों ऑप्शन लिखे हुए हैं, यू कैन चेक किस ऑप्शन में 63 ग्राम हो रहा है। फर्स्ट में तो यहीं पर 219 हो रहा है, चेक करने की जरूरत ही नहीं, इसमें सीधे 190 हो रहा है, इसमें 71, वो भी खूब ज्यादा है। मेरा केवल आंसर जो हो सकता है दैट इज ओनली ऑप्शन बी। तो आप जो 10-10 मिनट टाइम ले रहे हो वो प्रॉब्लम में आपको
10 सेकंड में सॉल्व करने की टेक्निक बताऊंगा इन माय क्लासरूम कॉन्टेक्ट ऑनलाइन प्रोग्राम, दिस इज द टेक्निक। ये इनको, इन टेक्निक्स को मैं अपनी जेएच टेक्निक, जरा हटके टेक्निक्स बोलता हूं, कि अगर इस तरह के क्वेश्चन, एटॉमिक वेट के क्वेश्चन, किसी कंपाउंड के क्वेश्चन, मास निकालने के क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं, तो इनके लिए आपके पास आपकी वर्सेटाइल अप्रोच होनी चाहिए कि किस तरीके से आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। तो थर्ड अप्रोच को आप खुद फील कर सकते हो, न इसकी जरूरत न इसकी जरूरत, केवल देख के टिक करने की जरूरत थी। एंड माई ऑप्शन विल बी बी, आप एड भी कर सकते हो, 27 + 5 = 32 + 30 = 62 और 0.1 जोड़ के 1 हो गया, तो 62 + 1 = 63। तो इस तरह की अप्रोच आपको मेरे क्लासरूम प्रोग्राम में फ्रिक्वेंटली मिलेंगी। ओके, सो सपोज आई एम कमिंग टू अवर नेक्स्ट क्वेश्चन, आफ्टर दैट what my next question is saying, it is again a very very good question from JE advanced point of view, na is tarah ke question advanced mein milenge, bade se question। 1 mole of a mixture of N2 NO2 and N2O4, aapke paas teen cheeze thi, hai na, N2 bhi hai, NO2 bhi hai, N2O4 bhi, 1 mole mixture hai, theek hai na, mujhe pata nahi kiska kitna hai, x y aur z mein moles maan leta hu। हैज ए मीन मोलर मास 55.4। अगर आपको मीन मोलर मास का कॉन्सेप्ट पता हो, दैट इज एवरेज मोलर मास, है ना, लाइक मोलर मास तो मैं किसी भी गैस का निकाल सकता हूं। अगर मैं आपसे पूछूं व्हाट इज द मोलर मास ऑफ ऑक्सीजन, तो आप इमीडिएटली बोलोगे इट इज 32। व्हाट इज द मोलर मास ऑफ नाइट्रोजन, यू विल इमीडिएटली से 28। बट अगर मैं आपको एयर दे दूं, एयर मुझे पता है इट इज द मिक्सचर ऑफ मोर देन वन गैसेस, और बेसिकली इसमें सबसे ज्यादा होते हैं ऑक्सीजन और क्या आपके नाइट्रोजन। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि इस रूम में जो एयर प्रेजेंट है उसका आप 1 मोल उठा लो और आप मुझे उसका मोलर मास बताइए, विल इट बी 28? नो, व्हाई? बिकॉज 28 विल बी पॉसिबल ओनली व्हेन एयर कंटेन्स 100% नाइट्रोजन। विल इट बी 32? नो, इट इज पॉसिबल ओनली व्हेन एयर कंटेन्स 100% ऑक्सीजन। ओके, एंड वी नो एयर कंटेन्स बोथ नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन, सो इन दैट केस आई हैव टू गो फॉर द एवरेज मोलर मास कॉन्सेप्ट। सो द मोलर मास ऑफ एयर विल बी इन बिटवीन 28 एंड 32, दैट इज द फर्स्ट कॉन्सेप्ट ऑफ मोलर मास, कि आप जितने भी गैसेस मिला रहे हैं, नॉर्मली एवरेज मोलर मास का कॉन्सेप्ट गैसेस मिक्सचर के लिए एप्लीकेबल होता है। हियर अगेन यू कैन सी ऑल आर द गैसेस N2, N2O4, N2O4। ओके, सो मीन मोलर मास का कॉन्सेप्ट ही है कि जितनी गैसेस आप मिला रहे हो हमेशा उनके बीच में आएंगे। जैसे N2 का मुझे मोलर मास पता है कितना, 28, NO2 का 46 और N2O4 का मोलर मास है कितना, 92। तो आप देख सकते हो कि फर्स्ट केस में उसने आपको बोला है कि मीन मोलर मास कितना है आपका, 55.4, जो 28 और लोएस्ट और हाइएस्ट के बीच में आएगा। ओके, तो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन हो गई। नाउ सेकेंड इन्फॉर्मेशन वो मुझे दे रहा है, तो मैंने एक्स वाई जेड मोल्स मान लिए, आगे इन्फॉर्मेशन देखूं, ऑन हीटिंग टू अ टेम्परेचर एट विच ऑल द N2O4 मे बी प्रेज्यूम टू हैव डिसोसिएटेड टू गिव्स N2O4 टू 2NO2, है ना, आपने गर्म करा और गर्म करते ही N2O4 बदल गया किसमें आपका, 2NO2 में, ठीक है। द मीन मोलर मास अगर N2O4 NO2 में बदल गया है, दैट मीन N2O4 मेरे सैंपल से फिनिश हो चुका है। अब मेरे पास मेरे सैंपल में केवल दो ही चीजें हैं, N2 एंड NO2। N2 का मोलर मास है 28, NO2 का है 46, जो रफ आइडिया मैंने आपको दिया था। हर क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त इमीडिएटली आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट चलने चाहिए जो आपको सीखने को मिलेंगे मेरी क्लासेस में। तो 28 और 46 दो ही गैसेस बची हैं, तो मेरा मोलर मास अब इन दोनों के बीच में आना चाहिए, क्योंकि मेरे पास थर्ड कोई भी कंपोनेंट नहीं है। तो यू कैन सी वो बोल रहा है द मीन मोलर मास टेंड्स टू लोअर टू ए वैल्यू ऑफ 39.6, जो अगेन 28 और किसके बीच में है आपका, 46 के बीच में, ठीक है। तो अब आपसे बोला गया व्हाट इज द मोल रेशियो ऑफ N2, NO2 एंड N2O4 इन द ओरिजिनल मिक्सचर। अगेन पहले मैं आपको नॉर्मल टेक्निक बताऊंगा, फिर जेएच टेक्निक बताऊंगा, है ना। नॉर्मल टेक्निक क्या है, आप मान लीजिए, है ना, ये दो तीन टेक्निक तो मैंने ऑलरेडी बता दी कि मिनिमम मोलर मैक्सिमम के बीच में होना चाहिए, इधर भी वो चीज, उससे मुझे प्रॉब्लम का एक रफ आइडिया मिलते चल रहा है, ठीक है ना। अब इक्वेशन बनाएंगे बेटा, तीन अननोन है। पहली इक्वेशन तो क्या बनेगी, एक्स प्लस वाई प्लस जेड की वैल्यू 1, है ना, क्यों, क्योंकि 1 मोल ऑफ ए मिक्सचर है। दूसरी इक्वेशन, अगर आपको एवरेज मोलर मास का फॉर्मूला पता हो, तो इट इज टोटल मास बाय टोटल मोल्स,
ओके. सो एवरेज मोलर मास का फॉर्मूला होता है हमारा टोटल मास अपॉन टोटल मोल्स. ठीक, अगर मैं फर्स्ट वाले को यूज करूं, मुझे गिवन है कि मेरा एवरेज मोलर मास कितना है, 55.4. अब टोटल मास अगर मैं नाइट्रोजन के एक्स मोल्स मानता हूं तो मास कितना हो जाएगा, 28x. अगर मैं NO2 के वाई मोल्स मानता हूं तो मास कितना हो जाएगा, 46y. और अगर मैं N2O4 के Z मोल्स मानता हूँ तो मास कितना हो जाएगा, 92Z. नीचे टोटल मोल्स मतलब X प्लस Y प्लस Z जिसकी वैल्यू 1 है. ये मेरी सेकेंड रिलेशन आ गया, ठीक है ना. अब चूंकि तीन अननोन है तो तीन इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए. थर्ड इन्फॉर्मेशन क्या होगी, अगर इसके Z मोल्स थे तो 1 मोल ऑफ N2O4 ऑन डिसोसिएशन विल गिव्स 2 मोल्स ऑफ NO2, तो Z से कितने हो गए आपके, 2Z. ऑलरेडी आपके पास NO2 के कितने मोल्स थे, Y. तो अब आपके पास सैंपल में केवल एक तो N2 है जिसके X मोल्स है और NO2 के कितने मोल्स हो गए, Y प्लस 2Z. 2Z जो अभी नए प्रोड्यूस हुए, Y जो ऑलरेडी पड़े हुए थे. अब अगर आप मीन मोलर मास का फॉर्मूला लगाओगे तो इट इज 39.6. इट इज इक्वल्स टू टोटल मास, ठीक है ना, 28X. नाइट्रोजन के तो X मोल्स ही अभी. अब NO2 के Y प्लस 2Z मोल्स हैं तो 46 इंटू Y प्लस 2Z अपॉन नीचे टोटल मोल्स, तो X नाइट्रोजन के और इसके Y प्लस 2Z, ठीक है ना. दिस इज द 3 इक्वेशन. अगर एडवांस में क्वेश्चन आ जाता है तो यू कैन सी, अब इतना लंबा क्वेश्चन अगर मैं सॉल्व करने जाऊंगा तो काफी बड़ा टाइम लगेगा और इसे अगर आपको बचाना है तो आपको है ना हिरवानी की शरण में आना पड़ेगा. आप देखो, अगर मैं सॉल्यूशन की टेक्निक बताऊं आपको, सबसे पहले तो पहली चीज कि मैं बार बार बोल रहा हूं, इन द थर्ड क्वेश्चन आई एम यूजिंग द सेम कॉन्सेप्ट, क्योंकि ये फिजिकल केमिस्ट्री के हर प्रॉब्लम में बार बार यूज होगा ही होगा आपका, कि मास हमेशा कॉन्स्टेंट रहता है. ठीक है, अगर ऊपर जो मास है नीचे भी वही मास होना चाहिए. मास तो चेंज हो नहीं सकता, मोल्स भले चेंज हो जाए. आप नीचे भी देख लो, 28x प्लस 46y, और अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो 46 का डबल कितना, 92z. मास जितना ऊपर था उतना ही मास नीचे है, और ऊपर वाले से सीधे सीधे इसकी वैल्यू मुझे पता है कितनी, 55.4. तो ये पार्ट मेरा काफी इजीली सॉल्व हो गया. x प्लस वाई प्लस 2z, इसे मैं x प्लस वाई प्लस जेड लिख सकता हूँ, और मुझे x प्लस वाई प्लस जेड की वैल्यू पता है कितना, 1. तो अब यहां पर मुझे ऊपर ये वैल्यू पता है, ये वैल्यू पता है, केवल अननोन क्या बचा मेरा, जेड. इमीडिएटली मैं किसके लिए सॉल्व कर सकता हूँ, जेड के लिए, ठीक है ना. ऐसा लंबा क्वेश्चन हो बेटा, देखो अब अगर आपको जेड पता पड़ चुका है, जेड मतलब किसके मोल्स, N2O4 के, एक पार्ट निकलते ही आप अपने ऑप्शन में जाइए, ठीक है ना. अगर जेड 0.4 हो गया, अगर यहां से जेड की वैल्यू 0.4 आ रही तो ऑप्शन ए विल बी करेक्ट, अगर 0.2 हो गया तो ऑप्शन डी विल बी करेक्ट, ठीक है, आपका आंसर वहीं पे खत्म हो जाएगा. बट 0.3 हुआ तो यू हैव टू गो फॉर 2 ऑप्शन, आपको बी भी चेक करना है और सी भी चेक करना है. तो जब आपके पास एग्जाम में आप जा रहे हो, ऑप्शंस लिखे हुए हैं, मैं खुद जेई क्वालिफाइड हूँ, आई एम 2001 पास आउट फ्रॉम IIT खड़गपुर. तब हमारे टाइम में सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हुआ करते थे जिसमें हमें पूरा सॉल्व करना पड़ता था, ठीक है. आपके लिए तो खूब आसानी हो चुकी है, पैटर्न ऑब्जेक्टिव है, आपके पास नीचे आंसर्स लिखे हुए हैं, तो आप एक आंसर निकाल के भी अपने आंसर पर जा सकते हो. अगर आपकी किस्मत बेकार हुई, 0.3 आया, तो दैट इज अ सेपरेट इश्यू कि आपको अभी एक ऑप्शन को और चेक करना पड़ेगा. बट अगर 0.4 या 0.2 में आया तो आपका ऑप्शन वहीं पे खत्म, आपको अब एक्स और वाई को निकालने की कोई भी जरूरत नहीं, ठीक है. एक टेक्निक तो ये हो गई, अब दूसरी टेक्निक, अब आप इसके लिए क्या करो, एक्स वाई जेड को सॉल्व करो, है ना. तीसरी टेक्निक, मैं अब अपनी JH टेक्निक पे आ जाऊं आपके पास नया तरीका बताने के लिए. मेरी टेक्निक यह बोलती है कि हमेशा जो मोलर मास होता है वो हमेशा लोएस्ट और हाईएस्ट के बीच में आता है. तो अगर मैं इस ऑप्शन से जाऊं, देखिए मेरे पास कंफ्यूजन किसमें है आपका, जेड की वैल्यू मुझे पता पड़ चुकी है. अब अगर मैं एक्स निकाल लूं सीधे सीधे, 28 और 46, ठीक है ना. आप ये अप्रोच जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूं, जिसे मैं JH मेथड बोलता हूं, ये आप एवरेज मोलर मास, एवरेज एटॉमिक मास, ठीक है, एवरेज मोलरिटी, एवरेज नॉर्मेलिटी, एटसेट्रा एटसेट्रा, खूब कॉन्सेप्ट आपको आगे मिलेंगे. इसे मैं नंबर लाइन मेथड या JH मेथड बोलता हूँ. इसका कॉन्सेप्ट ये होता है कि अगर आपके पास दो चीजें हैं और उनका आपने मिक्सचर बना दिया, मिक्सचर की कोई फिक्स वैल्यू दे दी आपको 39.6 से, तो अगर मुझे N2 का सपोज करो परसेंट निकालना हो, ठीक है ना, परसेंट और फ्रैक्शन ऑफ नाइट्रोजन, तो मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे क्या करना है, नीचे आएगा जो आपका ओरिजिनल मिला रहे हो आप,
इन दोनों के बीच का डिफरेंस, ठीक है ना। तो 28 और 46 के बीच का डिफरेंस कितना होगा, 18। ऊपर अगर आप नाइट्रोजन का परसेंट निकालना चाहते हो, ठीक है ना, इनफैक्ट मैं जेड का बता रहा हूं तरीका, तो मैं N2 की जगह इसे NO2 कर देता हूं। अगर मैं NO2 का परसेंट निकालना चाहता हूं तो परसेंट ऑफ NO2 के लिए मुझे N2 से डिफरेंस लेना पड़ेगा। तो ऊपर एवरेज का डिस्टेंस हमेशा अपोजिट से लीजिए, 39.6 और 28 का अगर आप डिफरेंस ले लेते हो तो इट विल बी कितना, 11.6। ओके, तो अगर आप परसेंट ऑफ NO2 अपना निकालना चाहते हो तो 28 और 46 के बीच का डिफरेंस, मतलब ये आप नीचे रख लो बेटा 18, और ऊपर आप रख लो, अगर आप NO2 का परसेंट निकालना चाहते हो तो 28 से किसका डिफरेंस ले लो आप अपना, 39.6 से। तो ये आपका परसेंटेज ऑफ NO2 इन द सैंपल आ जाएगा। तो यहां से आप NO2 के परसेंट को इमीडिएटली निकाल सकते हो, बचा हुआ परसेंटेज सीधे किसका हो जाएगा, आपका नाइट्रोजन का, ठीक ना। तो एक टेक्निक तो XYZ की तरीके से जाओ, दूसरी टेक्निक आप इस तरीके से डायरेक्टली नंबर लाइन मेथड से कर सकते हो। जैसे अगर किसी को अभी भी समझ में आया हो तो मैं एक छोटा सा एग्जांपल और दे रहा हूं कि अगर मैं आपको CO और CO2 दे देता हूं तो मुझे पता है कि CO का मोलर मास कितना है, 28, CO2 का कितना, 44। अगर मैं मिक्स करके दे दूं और आपसे बोलूं कि एक मिक्सचर है जिसमें एवरेज मोलर मास है आपका 32, तो बताइए परसेंटेज ऑफ CO कितना होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन को आप डायरेक्टली कर सकते हो। नीचे 28 और 44 का डिफरेंस जो ओरिजिनल है उनके बीच का डिफरेंस, मतलब 16। ऊपर अगर आप CO का परसेंट निकालना चाहते हो तो एवरेज का डिफरेंस लोगे आप CO2 से, तो 44 माइनस 32 करते ये 12 हो जाएगा, 12/16 × 100, सो इट विल बी अवर 75%। तो अदरवाइज नॉर्मल टेक्निक क्या होती है, आपको भी पता होगी, आप एक को एक्स मानो, दूसरे को 100 - x, फिर अपना सॉल्व करो। इतना टाइम हमारे पास जेई एग्जाम में नहीं होगा, मुझे अगर सीधे सॉल्व करना है तो परसेंट ऑफ CO विल बी इक्वल्स टू माय 75% डायरेक्ट हो जाएगा। तो ये आपकी सेकंड टेक्निक। और इतना सब भी अगर मुझे नहीं करना है तो मैं आपको सबसे सिंपल टेक्निक ये दूंगा कि आपके पास आंसर्स तो लिखे हुए ना, व्हाई यू आर गोइंग टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम। आंसर मेरे पास लिखे हुए, मुझे पता है कि तीनों के मोल्स का ये मोलर रेशियो ही है, सबका सम किसके बराबर होना चाहिए, 1। अगर मैं ऑप्शन फर्स्ट को चेक करूं, 0.5 प्लस 0.1 प्लस 0.4 1 हो गया, 0.6 0.1 0.3 1, 0.5 0.2 0.3 1, 0.6 0.2 0.2 0.2 1। तो ये तो अभी मेरे लिए वर्कआउट नहीं करा, क्योंकि सबका सम किसके बराबर आ रहा है, 1 के, बट कुछ ना कुछ तो वर्कआउट जरूर करेगा, ठीक है ना। मैं क्या करूं, किसी एक ऑप्शन को क्रॉस चेक कर लूं। अगर मुझे ऑप्शन 1 को ही चेक करना है, जैसे यहां पर तो इतना लंबा जा रहा है, ऑप्शन क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो। इफ यू आर गोइंग फॉर फर्स्ट ऑप्शन, दैट मीन N2 के कितने मोल्स हो गए, 0.5। अगर N2 के 0.5 मोल्स हैं तो व्हाट विल बी द मास ऑफ N2, 28 × 0.5 मतलब 14। NO2 के 0.1 मोल है तो व्हाट विल बी द मास, 46 × 0.1 मतलब 4.6। और अगर N2O4 के 0.4 मोल है, थर्ड ऑप्शन में जाऊं, तो 92 × 0.4 इट विल बी 36.8। अगर मैं इनको एडअप करता हूं तो 8 + 6 = 14, कैरी ऑन 1, 4 + 4 = 8 + 6 = 14 + 1 = 15, 3 + 1 = 4 + 1 = 5, इट इज 55.4। और मुझे बोला गया था कि मेरा मीन मोलर मास कितना है, 55.4। अगर ये क्रॉस वेरीफाई में तुरंत चेक हो गया तो मेरा ऑप्शन ए क्या होना चाहिए, करेक्ट, ठीक है। तो ये सबसे सिंपल JH टेक्निक है आपकी, कि अगर आप इतना लंबा प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे अपना तो आपका टाइम काफी ज्यादा लगेगा। अब आपके पास ऑप्शंस लिखे हुए, यू कैन क्रॉस वेरीफाई फ्रॉम द ऑप्शंस, है ना। ये टेक्निक आपको एक बार में, है ना, सीधे आप सुन के नहीं समझ जाओगे, इनको आपको कंटिन्यूसली अप्लाई करते रहना पड़ेगा, हर चैप्टर में आपको इनको फॉलो करना पड़ेगा, है ना। दैट्स व्हाई इट इज रिक्वायर्ड टू गो फॉर ईच एंड एवरी चैप्टर केयरफुली इफ यू आर परचेसिंग माई ऑनलाइन कोर्स, क्योंकि मैं हर जगह आपको इस तरह की टेक्निक्स बताते हुए चलूंगा। ओके, सो दिस क्वेश्चंस आर रिलेटेड विद मोल कॉन्सेप्ट, लाइक वन क्वेश्चन इज रिलेटेड विद रेडॉक्स रिएक्शन। नाउ आई एम ऑल्सो गिविंग यू वन आइडिया अबाउट द केमिकल इक्विलिब्रियम चैप्टर, सो इट इज ऑल्सो अ वेरी गुड क्वेश्चन, जस्ट लाइक एडवांस। केपी फॉर द डिसोसिएशन ऑफ 2H2S गैस गिव्स 2H2 गैस प्लस H2 गैस इज 50% ऑफ टोटल प्रेशर एट इक्विलिब्रियम, देन प्रूव दैट डिग्री ऑफ डिसोसिएशन लाइज बिटवीन 1/2 and 2/3, है ना। व्हाट विल बी माय इनिशियल अप्रोच, फर्स्ट ऑफ ऑल, है ना, आई हैव टू डिराइव एक्सप्रेशन फॉर केपी, 2H2S गैस गिव्स 2H2 गैस प्लस H2 गैस,
है ना. एंड फॉर डिटर्मिनेशन ऑफ एक्सप्रेशन ऑफ केपी फॉर एनी रिएक्शन अगेन आई विल गिव यू द शॉर्टकट इन माय क्लास है ना. लाइक द शॉर्टकट इज सिंपली डिग्री ऑफ डिसोसिएशन इज फ्रैक्शन ऑफ वन मोल डिसोसिएटेड. सो आई विल ऑलवेज एज्यूम दैट इनिशियली मोल्स आर वन. देर इज नो नीड टू एज्यूम ए मोल्स लाइक अदर टीचर्स डू या अदर बुक्स डू. सो आफ्टर दैट इट इज वन माइनस अल्फा अल्फा एंड अल्फा बाय टू. सो इन डिटेल I will teach you this technique in detail in my class. Right now I am giving you just solution, and from that I can immediately write the expression of Kp, because this is number of moles of H2 which will be in numerator power 2, number of moles of H2 will also be in numerator power 1 alpha by 2, number of moles of H2S will be in denominator power 2. Apart from that, what comes in the Kp? And it comes total pressure P in the numerator and total number of moles. Total number of moles is 1 minus alpha plus alpha plus alpha by 2, that is 1 plus alpha by 2. Okay, so these things come in the Kp. So directly within 10 to 15 seconds we will derive the expression of Kp. In detail I will give you this information in my class. So this is Kp. Now what he is showing, if Kp is 50% of total pressure at equilibrium, that means he is given Kp is equals to 50% of total pressure at equilibrium. This is the total pressure at equilibrium, so Kp is equals to P by 2. So after assuming that, we have to prove कि alpha जो होगा वो 1 by 2 and 2 by 3 के बीच में होगा. अगर मैं यहाँ put कर दे रहा हूँ इसको, तो P by 2 equals to alpha cube by 2 into P वो नीचे 1 minus alpha square into है ना 2 plus alpha by 2. Okay. एक टू को मैं एक टू से पी को पी से मैं कैंसिल आउट कर देता हूं, और अब अगर मैं इसे सॉल्व करता हूं आगे, तो दैट विल बी इक्वल्स टू व्हाट, वन माइनस अल्फा स्क्वायर इनटू टू प्लस अल्फा. दिस इज वन माइनस अल्फा स्क्वायर इनटू टू प्लस अल्फा. दिस टू कम्स इन द न्यूमरेटर, सो इट विल बिकम टू अल्फा क्यूब. ये एक इक्वेशन बन जाती है. पहले तो स्टूडेंट्स को हजम ही नहीं होता क्वेश्चन क्या बोलना चाह रहा है, क्योंकि हमारी के नॉर्मल टेक्निक्स पड़ी रहती है सॉल्व करने की, है ना. इसमें मैथमेटिक्स का यूज करवा दिया. अब स्टूडेंट क्या करता है, 1 प्लस अल्फा स्क्वायर इंटू 1 प्लस अल्फा स्क्वायर माइनस 2 अल्फा, दैट इज स्क्वायर ऑफ 1 माइनस अल्फा स्क्वायर इंटू 2 प्लस अल्फा. इसकी वैल्यू किसके बराबर हो गई, 2 अल्फा क्यूब. अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, 2 प्लस 2 अल्फा स्क्वायर माइनस 4 अल्फा प्लस अल्फा प्लस अल्फा क्यूब माइनस 2 अल्फा स्क्वायर इक्वल्स टू 2 अल्फा क्यूब. 2 अल्फा स्क्वायर 2 अल्फा स्क्वायर विल कैंसिल आउट. माइनस 4 अल्फा प्लस अल्फा मतलब 3 अल्फा. इसको उधर ले जाऊं अल्फा क्यूब को, तो 2 अल्फा क्यूब माइनस अल्फा क्यूब मतलब अल्फा क्यूब. माइनस का 3 अल्फा उधर जाके प्लस का 3 अल्फा माइनस 2 इक्वल टू 0. इक्वेशन स्टूडेंट ये इक्वेशन बना देता है, ठीक है. उसके बाद वो इसे f ऑफ अल्फा एज्यूम करता है कि लेट एज्यूम दैट इट इज अ फंक्शन ऑफ अल्फा, अल्फा क्यूब प्लस 3 अल्फा माइनस 2, है ना. एंड नॉर्मल टेक्निक इज डिफरेंशिएट दिस इक्वेशन विद रिस्पेक्ट टू अल्फा. तो अगर मैं f ऑफ डैश अल्फा निकालता हूँ, तो इट विल बी 3 अल्फा स्क्वायर प्लस 3 विच इज 3 टाइम्स ऑफ अल्फा स्क्वायर प्लस 1, ठीक है ना. तो मैथमेटिक्स में ये टेक्निक बताई जाती. अब इससे ये हो गया कि f ऑफ f डैश अल्फा जो है वो आपका ऑलवेज क्या है, पॉजिटिव है, क्योंकि अल्फा का स्क्वायर वैसे भी अल्फा 0 से 1 के बीच में होता है, और स्क्वायर होने अगर नेगेटिव होता भी तो स्क्वायर तो पॉजिटिव बना देता. तो इफ f ऑफ डैश अल्फा इज ऑलवेज पॉजिटिव, दैट मीन f ऑफ अल्फा जो है वो इंक्रीजिंग फंक्शन है. स्टूडेंट ये पॉइंट देता है कि f ऑफ अल्फा इंक्रीजिंग फंक्शन है, और अगर आप f ऑफ 1 बाय 2 पर वैल्यू निकालते हो इस फंक्शन की, तो f ऑफ 1 बाय 2 की वैल्यू कितनी होगी, है ना. 1 बाय 2 का क्यूब मतलब 1 बाय 8 प्लस 3 बाय 2 माइनस 2 विच इज लेस देन 0. और अगर आप f एट 2 बाय 3 पर वैल्यू निकालते हो, तो 2 बाय 3 का क्यूब मतलब 8 बाय 27 प्लस 3 इंटू 2 बाय 3 माइनस 2. तो ये 2 2 भी आपका 2 माइनस 2 हो गया, दैट इज पॉजिटिव. तो स्टूडेंट बोलता है कि f at 1 by 2 नेगेटिव है, f at 2 by 3 पॉजिटिव है, और चूंकि f ऑफ अल्फा एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, दैट मीन डेफिनेटली देयर शुड बी वन रूट ऑफ दिस इक्वेशन इन बिटवीन 1 by 2 एंड 2 by 3. तो इस अप्रोच से स्टूडेंट इस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है. बट है ना,
सॉल्व तो हो गया बेटा, बट इसमें अभी भी थोड़ा सा लूप होल है। व्हाट इज द लूप होल? मैं 1/2 से छोटी कोई वैल्यू रख दूंगा तो भी वही चीज आएगी, 2/3 से थोड़ी कोई बड़ी वैल्यू रखूंगा तो भी वही चीज आएगी। मतलब जरूरी नहीं कि मेरा रूट केल 1/2 और 2/3 के बीच में, वो 1/3 और 3/4 के बीच में भी बोलता तो भी यही होता, बट मैंने आपसे स्पेसिफिकली बोला है कि 1/2 और 2/3 के बीच में प्रूव करो। तो अब इसको किस तरीके से कर सकता हूं मैं, देखिए अगर आप मेरी अप्रोच से आओगे, मैं पहली चीज तो आपको यहां से बताऊंगा। अगर मैं इस इक्वेशन को चाहूं तो मैं क्या लिख सकता हूं इस इक्वेशन को, अल्फा क्यूब इक्वल्स टू 2 - 3 अल्फा, ठीक है। अब चूंकि अल्फा तो हमेशा पॉजिटिव है, दैट मीन उसका क्यूब भी हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव। तो ये तो पॉजिटिव नंबर है, अगर LHS पॉजिटिव है दैट मीन LHS शुड आल्सो बी पॉजिटिव, और अगर LHS पॉजिटिव होने से RHS भी पॉजिटिव होना चाहिए, तो 2 - 3 अल्फा शुड बी ग्रेटर देन 0, दैट मीन 2 शुड बी ग्रेटर देन 3 अल्फा, मतलब 3 अल्फा शुड बी लेस देन 2, तो अल्फा शुड बी लेस देन 2/3, ठीक है ना। वहां से रूट 2/3 की जगह आप 3/4 भी बोलते तो भी वही होता, बट यहाँ से क्लियरली वो मेंशन हो रहा है कि अल्फा की जो वैल्यू होनी चाहिए वो 2/3 से कम होनी चाहिए। तो एक चीज तो ये आपकी प्रूफ हो गई। दूसरा, अल्फा 1/2 से बड़ा हो इसे कैसे प्रूव करूं? इसके लिए देखिए अगेन मेरी टेक्निक, मैं इस प्रॉब्लम में आऊं, सबसे पहले मैं RHS में 1 कर दे रहा हूं। अब RHS में 1 कैसे हो सकता है, मतलब मैंने पूरी इक्वेशन को 2 अल्फा क्यूब से डिवाइड कर दिया। अब उन 2 अल्फा क्यूब को LHS में कैसे लिया है मैंने, ठीक है ना, 1 - α² जो था इसे मैंने α² से डिवाइड कर दिया है, और 2 + α जो था इसे मैं 2α से डिवाइड कर रहा हूं। तो अगर मैं ये कर देता हूं तो α² जब ब्रैकेट में जाएगा तो इट विल बी 1 - α - 1 बना देगा इसे का होल स्क्वायर। 2α को जब डिवाइड करूंगा तो फर्स्ट टर्म मेरी 1α हो जाएगी प्लस सेकेंड टर्म मेरी 1/2 = 1, क्लियर। अब एक नंबर ये है और एक नंबर ये, दो नंबर का प्रोडक्ट जो है दैट इज इक्वल टू किसके बराबर हो चुका है, 1, ठीक है। चूंकि अल्फा की वैल्यू तो 0 से 1 के बीच में है, तो अगर अल्फा 0 से 1 के बीच में है तो 1α डेफिनेटली क्या होगा, ग्रेटर देन 1, प्लस उसमें आप हाफ ऐड कर रहे हो तो दिस नंबर इज डेफिनेटली व्हाट, ग्रेटर देन 1। अगर ये नंबर 1 से बड़ी है तो ये नंबर डेफिनेटली 1 से छोटी होनी चाहिए, क्योंकि तभी दोनों का प्रोडक्ट जो होगा वो 1 के बराबर होगा। तो दैट मीन यहां से मुझे पता पड़ गया कि 1α - 1 शुड बी लेस देन 1, मतलब 1α शुड बी लेस देन 2, दैट मीन अल्फा शुड बी ग्रेटर देन 1/2, ठीक है ना। तो एक अप्रोच तो ये बेटा, बट उससे एग्जैक्टली वैल्यूज नहीं निकल रही, और आप मेरी अप्रोच से आप देख लो कि एग्जैक्टली प्रूव हो रहा है कि अल्फा 2/3 से बड़ा होना चाहिए, 1/2 से बड़ा होना चाहिए और 2/3 से छोटा होना चाहिए। तो ये केमिकल इक्विलिब्रियम में भी मैं इस तरह से काफी शॉर्टकट्स आपको यूजुअली बताते चलूंगा, ठीक है ना। नाउ आई एम गिविंग यू सम रफ हिंट ऑफ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको मुझसे क्या नया सीखने को मिलेगा। तो आई एम गिविंग यू सम, है ना, रिएक्शन बेस्ड मैकेनिज्म ऑफ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। ओके, सो नाउ आई एम गिविंग यू सम रफ आइडिया, दैट इज द आइडिया ऑफ फिजिकल केमिस्ट्री, कि फिजिकल केमिस्ट्री में आपको मेरे से क्या सीखने को मिलेगा। अगर मैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का भी कुछ रफ आइडिया दूं तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, आई एम ऑल्सो हैविंग अ गुड फ्लेवर इन इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। मैं बच्चों को रिएक्शंस को मगअप करने के बजाय उनके कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करता हूँ। लाइक आई कैन गिव यू सम रफ आइडिया कि सपोज करो अगर मैं Na2O2 की बात करता हूँ, सोडियम परऑक्साइड की, जो एक काफी इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, जेई में काफी बार पूछा गया है, ठीक है ना। तो मुझे अगर मैकेनिज्म से समझना है चीजों को कि ये परोक्साइड आयन है, और परोक्साइड आयन क्या होता है आपका, O2 - 2, है ना। तो अगर ये परोक्साइड आयन है तो इसके पास क्या क्या ऑप्शन हो सकते हैं बेटा, ये चाहे तो एक ऑक्साइड में बदल के ऑक्सीजन रिलीज कर दे, ठीक है ना, या फिर ये ऑक्साइड में तो बदले साथ में नेसेंट ऑक्सीजन दे। तो इससे अगर मुझे ये दो चीजें पता है तो इससे मैं सोडियम परोक्साइड का कोई भी बिहेवियर एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, लाइक बुक्स में केल रिएक्शन गिवन होती है मैकेनिज्म, ठीक है ना। ये वाला बिहेवियर कब होगा, ऑक्सीजन नेसेंट ऑक्सीजन, नेसेंट ऑक्सीजन किसकी तरह काम करता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह, ठीक है ना। ये वाला रिएक्शन तब शो होगा व्हेन Na2O2 जो होगा वो रिएक्ट्स विथ किसके साथ, आपका रिड्यूसिंग एजेंट, है ना। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तभी रोल में आएगा जब सामने कोई रिड्यूसिंग एजेंट हो, और ऊपर वाला बिहेवियर कब शो होगा, है ना,
नॉर्मल बिहेवियर, जब रिड्यूसिंग एजेंट ना हो, या हम लोग नॉर्मल बिहेवियर बोले या इन जनरल बोलते हैं इन एब्सेंस ऑफ रिड्यूसिंग एजेंट। क्लियर? लाइक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं Na2O2 की, तो अगर आप बुक्स में देखोगे Na2O2 प्लस CO, ये रिएक्शन JEE में भी पूछी जा चुकी है, बुक्स में सीधे इसका लिखा होता है Na2O2 प्लस CO गिव्स यू Na2CO3। अब स्टूडेंट ठीक है, तब एक बार तो रट लेगा, इनऑर्गेनिक रिएक्शन रट लेते हैं, थोड़े दिनों बाद भूल जाते हैं। आपने रट लिया, थोड़े दिनों तक याद रहेगा, फिर भूल जाएंगे। बट अगर मुझे पहले से ही पता हो कि आखिर मैकेनिज्म क्या है, तो मैं रिएक्शन भूल भी जाऊं तो मैं खुद ही बना सकता हूं। मुझे परोक्साइड पता है, चूंकि ये सोडियम का कंपाउंड है, मेटल है सोडियम, और मेटल के सभी कंपाउंड किस नेचर के होते हैं? बेसिक नेचर के, ठीक है ना? तो इसके पास बेसिक नेचर तो है ही। दूसरा CO, तो CO में कार्बन अभी किस ऑक्सीडेशन नंबर में बैठा हुआ है? +2, तो इट कैन एक्ट एज रिड्यूसिंग एजेंट, क्योंकि कार्बन का हायर ऑक्साइड तो क्या होता है? CO2। तो अगर परोक्साइड आ गया बेटा, रिड्यूसिंग एजेंट आ गया, तो कौन सा बिहेवियर शो होना चाहिए? सेकेंड वाला। मतलब अगर मैं आपको अब इसका मैकेनिज्म बताऊं, तो Na2O2 जो है फर्स्ट स्टेप में वो टूट जाएगा Na2O प्लस O में, है ना? ऑक्साइड बनना था, सोडियम का ऑक्साइड है, मुझे पता ही है कि सोडियम का ऑक्साइड किस नेचर का होता है? बेसिक। उसने नेसेंट ऑक्सीजन निकाल दी, दिस नेसेंट ऑक्सीजन व्हाट विल इट डू? इट विल ऑक्सीडाइज किसको? CO को। तो ये नेसेंट ऑक्सीजन जो है CO प्लस O करके क्या बना देगी? CO2। मेटल के ऑक्साइड बेसिक नेचर के होते हैं, बट नॉन मेटल के ऑक्साइड, जैसे CO2 नॉन मेटल का ऑक्साइड है, नॉन मेटलिक ऑक्साइड्स आर एसिडिक इन नेचर, दो चार एक्सेप्शन होते हैं, दैट वी विल डिस्कस इन डिटेल। अभी केल जनरल रूल बोले तो मेटल के बेसिक, नॉन मेटल के एसिडिक। अब एसिड बेस एक दूसरे के जानी दुश्मन होते हैं, कभी भी एक दूसरे की प्रेजेंस में जिंदा रह ही नहीं सकते हैं। तो Na2O विल इमीडिएटली कंबाइन विद किसके साथ? CO2, एंड इट विल कन्वर्ट इनटू किसके अंदर? Na2CO3। दिस इज द मैकेनिज्म। तो अगर आप इस रिएक्शन को भूल जाते हो, मैकेनिज्म पता है, तो आई विल ट्राई टू गिव लगभग, है ना, हर रिएक्शन में मैं आपको मैकेनिज्म से समझाऊंगा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भी, जिससे मेमोरी आपकी थोड़ी बढ़ेगी। तो आप देख सकते हो कि नेदर आपको Na2O भी नजर नहीं आने वाला है, नहीं आपको CO2 नजर आने वाला है, नजर केवल आपको फाइनल रिएक्शन आने वाली है कि, और फाइनल रिएक्शन क्या होगी मेरा? Na2O2 प्लस CO गिव्स Na2CO3। तो आई विल ट्राई टू गिव सम मैकेनिज्म ऑल्सो। अब इसकी जगह CO2 होता अगर तो क्या होता, है ना? एक रिएक्शन अगर आप बुक्स में देखोगे तो ये भी गिवन होती है Na2O2 प्लस CO2, ठीक है ना? क्या CO2 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम कर सकता है? नहीं कर सकता है, ठीक है ना? तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे फर्स्ट रिएक्शन तो होगी होगी आपका Na2O प्लस, अब कौन सी वाली रिएक्शन होगी? O2 वाली, क्योंकि अब मेरे पास रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है, तो Na2O जो बना है वो CO2 की प्रेजेंस में फिर से जिंदा नहीं रह सकता है, तो Na2O प्लस CO2 ने तो क्या बना दिया मेरा? Na2CO3 प्लस साथ में क्या रिलीज हो गई मेरी? ऑक्सीजन रिलीज हो गई। तो ये जो काफी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, जो JEE में पूछी भी जा चुकी है कि व्हाट हैपेंस व्हेन Na2O2 रिएक्ट्स विद CO एंड CO2, तो CO के साथ रिएक्ट करेगा तो केवल Na2CO3 बनेगा विद द मैकेनिज्म, CO2 के साथ रिएक्ट करेगा, मैकेनिज्म लिखा नहीं है बट अंडरस्टूड है, ऑक्सीजन निकलेगी। दैट्स व्हाई Na2O2 मतलब परोक्साइड हो या सुपर ऑक्साइड हो, ये कन्फाइंड प्लेसेस या सब मैरिन्स में यूज करे जाते हैं, ये क्वेश्चन भी JEE में आ चुका है, क्योंकि इनकी प्रॉपर्टी क्या, कन्फाइंड प्लेसेस का मतलब क्या बेटा? जहां पर CO एंड CO2 एक्सेस में होगा, ऑक्सीजन की डिफिशियंसी होगी। मान लो यही रूम मेरा कन्फाइंड है, काफी सालों से बंद है, तो जैसे ही मैं परोक्साइड या सुपर ऑक्साइड को इसके अंदर छोड़ूंगा, उसकी प्रॉपर्टी होगी कि वो वहां की पूरी CO और CO2 को क्या कर लेगा? एब्जॉर्ब कर लेगा और रिलीज कर देगा। कौन सी गैस? ऑक्सीजन गैस। दैट्स व्हाई परोक्साइड एंड सुपर ऑक्साइड आर यूज इन सबमरीन। तो इन दिस वे आई विल गिव यू द आइडिया ऑफ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री ऑल्सो, कि क्यों कौन सी चीज को कहां यूज करा जा रहा है, किस तरह से मैकेनिज्म हो रहा है। ऑल दिस थिंग्स यू विल लर्न इन डिटेल इन माई कंप्लीट 11th केमिस्ट्री कोर्स।